तो भाई अस्सलाम वालेकुम। जूते नहीं मारिएगा, आराम से बैठे हैं, आराम से बैठे हैं। बता रहा हूँ आराम से यार। मैं इतने दिनों से वीडियो क्यों नहीं अपलोड करता? पहला सवाल ये आने वाला है, वो भी टेक रिव्यू की। यार सबसे बड़ी वजह ये है कि पिछली जो मेरी वीडियो थी, जो कि टी डैगर का कीबोर्ड की वीडियो थी, मैंने जब वो वीडियो अपलोड की, शुरू में तो भाई धांसू रिस्पॉन्स था, मतलब यूँ जा रही है फ्लाइट मेरी। लेकिन फिर ना क्रैशिंग की तरफ आ गई वो वीडियो ना। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर कमेंट्स आने लगे कि यार तू पागल है, तू ये है। क्यों भाई? क्योंकि मैंने उस वीडियो में एक गलती कर दी थी, वो ये कि मैंने बोल दिया था कि ये मैकेनिकल कीबोर्ड है, जबकि वो मैकेनिकल नहीं था कीबोर्ड। और उस वक्त मुझे आइडिया नहीं था कि मुझसे ये इतनी बड़ी गलती होगी। लेकिन तो उसकी वजह से मेरा मोराल बहुत ज़्यादा डाउन हो गया। मैंने बोला मैं नहीं बना रहा कीबोर्ड और टेक रिव्यूज़, मेरे बस की नहीं है, मैं नहीं बना रहा। ब्लॉग्स पे रहूँगा, गेमिंग पे रहूँगा, ख़त्म हो गई कहानी। मोन्टाजेस और ट्रेलर्स पे रहूँगा। आज का रिव्यू है एक नए कीबोर्ड के ऊपर, एक नई चीज़ के ऊपर जिसका मैं बहुत दिल चाह रहा था मुझे रिव्यू बनाना है। वो है ब्लडी का B875N कीबोर्ड। चलेगा जो भी चाली चलेगा, चलेगा जो भी चाली चलेगा। मेरे जूते में चलना कोई आसान नहीं, मेरे जूते में तू कितने कदम चलेगा। जाली बहुत इधर नजरों पहचान वाली, यानी दोस्त कम लड़के सिर्फ खानदानी। यानी वो जो जान मारे ना कि वो जो कान भरे, यानी वो जो साथ खड़े 10 साल से स्पीड डायल पे। यानी मेरे खास बंदे, यानी बल्ली रियल लाइफ में, यानी जानी मानी हस्तियां इस रैप गेम की। They told the boy कुछ नहीं मिलने वाला रैप से। अनबॉक्सिंग बड़ी मुझे प्रीमियम सी लगी। इसका ये डब्बा था, जस्ट ये डब्बा था, और इसमें कुछ भी मतलब बैकग्राउंड, इसके बैक पे मतलब बहुत अलग अलग लैंग्वेजेस में सारी डिटेल्स लिखी हुई हैं। लेकिन मैं डब्बा कौन पढ़ता है यार, तो डब्बे को उठा के फेंको। लेकिन फिर जब डब्बा आपके भाई ने खोला तो भाई कोई तबाही फिनिश आई। और सबसे बेस्ट चीज़ लगी मुझे ये पता नहीं ये मतलब कोई तबाही चीज़ लगी यार। ये कोट ना इनका, बाउंड बाय गेमिंग, बाउंड बाय इनोवेशन, उफ लगी ना उफ। तो इसकी अनबॉक्सिंग बड़ी सिंपल सी थी, मतलब सादा। अंदर कोई मैनुअल नहीं दिया, कोई ड्राइवर का मतलब कोई सॉफ्टवेयर का सीडी नहीं दी, जो कि आज 2020 तक चली आ रही है चीज़ों में। जो कि मैं बोलता हूँ फ़ायदा नहीं है कि छोटा SD कार्ड, माइक्रो SD कार्ड डाल के तो वही यूज़ कर लेते हैं सारी हम। तो अनबॉक्सिंग के बाद फिर हम लोग को एक की कैप मिलता है, छोटा सा। तो की कैप रिमूवर मिलता है, तो वो मिला। देन साथ में 8 कीज़ मिली, जो कि गेमिंग के लिए यूज़ होती हैं। ये रेड की थी, रेड मिली थी, मतलब पैकेट में रेड थी। देन आई हैव टू शिफ्ट टू रेड। बंद कर, खड़े हैं जम कर, दिल रजा मत कर, बत्ती बना और जाकती गरम कर। हड्डी ना हड्डी भाई चीनी है कम चल, ये छोटे जैसे चीनियों के होते सिक्के खोटे उड़े। तो जब मैं पढ़ रहा था इंटरनेट पे, तो मुझे इतना मतलब मैंने बोला बस लेना है कीबोर्ड, बस वो जल्दी जल्दी होती ना, लेना है। तो मैंने इतना नोट नहीं किया। फिर जब घर आया और घर आके मुझे पता चला कि भाई ये क्या सीन है इसमें। मेरे होश खता हो गए, मैं तबाह बर्बाद हो गया, भस्म हो गया, सब कुछ हो गया मेरे दिमाग के साथ, क्योंकि इसके अंदर चेरी MX ब्लू था और मैं उसको शिफ्ट कर सकता हूँ चेरी MX रेड पे, जो कि सुनने में ही एक मतलब ना ब्लोन हो जाने वाली चीज़ है। तो मतलब अगर कोई टेक की तरफ इतना इंडल्ज होता है ना, उसको वो फील कर सकता है अभी मुझे बंदा। तो मुझे चेरी MX ब्लू है इसके अंदर। मुझे एक इसमें अनबॉक्सिंग के बाद दूसरी चीज़ मैंने नोट की, आर्म रेस्ट थी, जो कि मैं आखिरी में डिस्कस करूँगा आर्म रेस्ट को। अकॉर्डिंग टू ब्लडी, कि ब्लडी ने कहा कि हमने वर्ल्ड में पहला ऐसा कीबोर्ड निकाला है जिसमें लाइटनिंग स्पीड मैकेनिकल स्विचेस है। सो मैंने बोला व्हाई नॉट, वी शुड हैव टू ट्राई इट। तो अकॉर्डिंग टू ब्लडी अगेन, दे यूज्ड LK ऑप्टिकल switch technology and also LK sound creator technology, due to which we can hear that sound, which is crazy. तो इसका रिस्पॉन्स टाइम ब्लडी कहता है 0% है। इतना ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स टाइम, मतलब 0.2 ms का, मतलब आई वॉज ब्लोन। फिर 8 ABS कीज़ हैं,
जो कि गेमिंग में काम आती हैं, जिसमें AWAS, फिर WASD की ABS कीज़ हैं, 8 कीज़ हैं, जिसमें QERF भी आते हैं। तो ये चीज़ थी। फिर आती है धमाकेदार चीज़, यहाँ पे आती है धमाका ब्लडी की तरफ से, जिस वजह से मुझे ब्लडी पसंद है। एक तो बिल्ड क्वालिटी ब्लडी की कोई हाई होती है, मतलब ब्लडी ना कोई चीज़ छुपा के, मतलब कोई ऐसी चीज़ देती है जो इसको ना देखकर बंदा सरप्राइज हो जाता है, मतलब यार ये क्या दे दिया इन्होंने। तो इसमें 2 प्रोग्रामेबल कीज़, जिसे M1 M2 कह सकते हैं। देन इसमें नियॉन ग्लेयर लाइट सिस्टम है, जिसकी बात मैं दोबारा आखिर में करूँगा। एडजस्टेबल ब्राइटनेस है, 2 मूड्स हैं नियॉन ग्लेयर के, मतलब लाइटनिंग के 2 मूड्स हैं, जिसमें ब्रेथ एंड होल्ड का है। देन मल्टीमीडिया की, जो कि अब दुनिया के हर कीबोर्ड में आ रहा है, तो नॉट सो मच सरप्राइजिंग। देन एक चीज़ मुझे बहुत अच्छी लगी, गेमिंग मोड। तो जहाँ इतनी सारी बातें कर ली हैं, अगर हम इसकी कुछ अच्छी चीज़ों के ऊपर नज़र आ रहे हैं, इस कीबोर्ड की अच्छी चीज़ों के ऊपर, तो वो बहुत सारी हैं, जिसमें मुझे गेमिंग मोड बहुत अच्छा लगा कि आप जस्ट FN+F8 दबा दें तो गेमिंग मोड पे शिफ्ट हो जाएगा कीबोर्ड। उसमें विंडोज़ की डिसेबल हो जाएगी, आप मतलब, क्योंकि कंट्रोल Alt+Z+C का काम बहुत होता है गेमिंग में। अगर आप कॉम्बैट गेमिंग कर रहे हैं तो उसमें अच्छा खासा काम होता है, तो उसमें बहुत हेल्प मिल जाती है कि विंडोज़ की साइड से पूरी विंडो खुल जाती है, पूरा गेम मिनिमाइज़ हो गया, पूरा कबाड़ा हो गया गेम में। वो मुझे बहुत अच्छी चीज़ लगी। देन मुझे एक बहुत अच्छी चीज़ लगी, जो कि 2 प्रोग्रामेबल कीज़ थी, मतलब बेस्ट चीज़ ले आए ना, मतलब स्पेस बार के बिल्कुल बराबर में 2 छोटी सी कीज़ दे दी कि यार ये यूज़ कर सकते हो एक्स्ट्रा। मैंने सेट नहीं की वो अभी तक, क्योंकि मैं अभी तक उन गेम्स पे गया नहीं, जैसे फोर्टनाइट हो गया। फोर्टनाइट में बहुत ज़रूरत पड़ सकती है, बहुत ज़रूरत, बिल्डिंग में बहुत ज़रूरत पड़ सकती है, तो वो चीज़। फिर जो नई टेक्नोलॉजी ये लोग लेकर आए मार्केट में, जो कि थी LK साउंड टेक्नोलॉजी, तो उसकी जो आवाज़ उफ ना, मतलब सो मच सेटिस्फाइंग ना, मतलब। तो मुझे ये 3-4 चीज़ें थी जो मुझे पर्सनली बहुत अच्छी लगी इस कीबोर्ड के अंदर। लेकिन हाँ, जहाँ किसी चीज़ के अंदर अच्छाई होती है, वहाँ उसी चीज़ के अंदर बुराई भी होती है। मुझे इसमें बहुत चीज़ें बुरी नहीं लगी, जस्ट 2 चीज़ें बुरी लगी, लेकिन वो थी भी मेन चीज़ें, जिसमें से मेरी प्रायोरिटी कीबोर्ड लेते वक्त 2-3 चीज़ों की थी। एक RGB लाइट्स हो, मैकेनिकल हो, और तीसरी चीज़ आर्म रेस्ट हो। तो मैंने तस्वीरों में देखा आर्म रेस्ट है, मैंने बोला सही है, अच्छा खासा बड़ा होगा, सही है, नो इशू। लेकिन जब मैंने अनबॉक्सिंग की, सामने देखा, मैंने बोला यार ये तो बहुत अच्छा आर्म रेस्ट होता है, ज़्यादातर के डिटैचेबल होता है, लेकिन इसमें आर्म रेस्ट डिटैचेबल नहीं है, इसमें फिट हुआ हुआ आर्म रेस्ट है। लेकिन आर्म रेस्ट को थोड़ा सा और बड़ा हो जाना चाहिए था। दूसरी चीज़ जो कि सबसे ज़्यादा बुरी लगी इस कीबोर्ड में, सबसे ज़्यादा बुरी लगी, वो ये थी कि यार इसमें मूड्स नहीं है, लाइट के मूड्स नहीं है, मतलब 2 मूड्स जो है वो इनफ नहीं है। मतलब आप एक, मतलब कम से कम 3 से 4 मूड्स हो, और साथ में एक होल्डिंग मोड तो हो। मतलब इसमें सारी कीज़ सेम कलर्स नहीं है। ये वाला सीन होना चाहिए था कि आपने रेड कर दिया, ग्रीन कर दिया, सारा कीबोर्ड ग्रीन हो गया, सारा कीबोर्ड रेड हो गया, सारा कीबोर्ड ब्लू हो गया, येलो हो गया, ब्लैक हो गया। तो मुझे ये वाली चीज़ चाहिए थी कीबोर्ड के अंदर, जो कि मेरे T-Dagger के कीबोर्ड के अंदर थी, जो कि मुझे बहुत कोई तबाही, मतलब वो आप अगर सेटअप पे भी कि आपने पूरा सेटअप रेड किया है, तो पूरा सेटअप कीबोर्ड के साथ मैच कर रहा है, तो वो बहुत अच्छी चीज़ हो जाती। लेकिन क्या कर सकते हैं, कहीं ना कहीं तो कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। तो मुझे ये चीज़ लाइटनिंग के हिसाब से अगर होती, तो ये चीज़ मैं चाहता हूँ उसके अंदर। तो यार मैं अभी वीडियो एडिट कर रहा था, जस्ट आफ्टर द रिकॉर्डिंग मैं वीडियो एडिट कर रहा था, और मैंने एक चीज़ नोट की, मैंने रिकमेंडेड है या नहीं है, तो रिकमेंडेड है ये कीबोर्ड, मैं कहूँगा रिकमेंडेड है। इसकी प्राइस रेंज के हिसाब से ये बहुत अच्छा कीबोर्ड है, आपको ओवर चार्ज नहीं कर रहा ब्लडी, आपको अंडर चार्ज नहीं कर रहा, लेकिन बिल्कुल प्रॉपर चार्जेस ले रहा है वो अपने चीज़ के। मेरी तरफ से बस
इतना ही। अगर कोई और सवाल हो, कुछ और हो, कमेंट इज ऑल योर्स मैन। और वो मैन सबको बोलो यार, बुरा नहीं मानो। तो अगर वीडियो अच्छी लगी और अगर आप लोग चाहते हैं कि मैं इसी तरह रिव्यूज़ वाली वीडियोस लाऊं, तो कमेंट्स में लिख दो, लेकिन मैं तो लाता रहूँगा। तो बाय, सब्सक्राइब। in their hearts, बस ये लड़के होते jealous। चलेगा जो भी जाली चलेगा, चलेगा जो भी जाली चलेगा। मेरे जूते में चलना कोई आसान नहीं, मेरे जूते में तू कितने कदम चलेगा। चलेगा जो भी जाली चलेगा, चलेगा जो भी जाली।